हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का टॉपिक है कि मॉनिटर अपने वर्ग में कैसा रोल रखता है और उसके दैनिक जीवन में क्या क्या बदलाव देखने को मिलते हैं। तो टिप नंबर 1 यह है कि मॉनिटर का फ़र्ज सिर्फ ऑफिस से डस्टर लाने का या मार्कर लाने का काम नहीं होता है, बल्कि पूरे क्लास की जिम्मेदारी उसके कंधे पर होती है। टिप नंबर 2, अगर टीचर्स अनुपस्थित हैं तो उनकी अनुपस्थिति में क्लास को शांत रखना, अगर किसी बच्चे को किसी सब्जेक्ट में या टॉपिक में दिक्कत हो रहा हो तो उसके टॉपिक को सॉल्व करना एक मॉनिटर का फ़र्ज होता है। टिप नंबर 3, अगर कोई बच्चा ज़्यादा क्लास में शैतानी करे तो उसे क्लास के बाहर या फिर ऑफिस से उसे संपर्क करना चाहिए या फिर टीचर से उसके बारे में बातें करनी चाहिए। टिप नंबर 4, अगर कोई बच्चा उसके बाद भी ना सुधरे तो मॉनिटर का यह फ़र्ज है कि उसके घर जाए और उसके माता पिता से बात करे कि आखिर कहाँ समस्या आ रही है, या उसके भाई बहनों से या उसके दोस्तों से यह पता करे कि किस तरीके की असुविधा उसको झेलने को मिल रही है। टिप नंबर 5, अगर किसी तरह का इंफॉर्मेशन ऑफिस द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है तो उसे बच्चों के सामने मॉनिटर का फ़र्ज होता है कि वह सभी को इस इंफॉर्मेशन के बारे में अवेयर कर सकें। टिप नंबर 6, मॉनिटर का यह भी फ़र्ज होता है कि वह क्लास के उन सभी बच्चों पर ध्यान दे जो कि बहुत ही कमज़ोर हो या फिर उन्हें तनिक भी किसी टॉपिक में दिक्कत हो तो वो उसे बता सके उस टॉपिक के बारे में समझकर। और टिप नंबर 7, मॉनिटर का यह भी फ़र्ज होता है कि जैसे डीएम अपने ज़िले में जिस तरीके के शांति और जिस तरीके से टॉपिक की अगर किसी समस्या हो गई तो उसे सॉल्व करता है, वैसे ही मॉनिटर को भी शांति से उस टॉपिक या उस समस्या को सॉल्व करना चाहिए। टिप नंबर 8, अगर कोई बच्चा आपको मॉनिटर को अगर किसी तरह का अगर आप उसे पनिशमेंट देते हो तो बच्चे अक्सर आपको धमकी देते हैं या आपको डराने का प्रयास करते हैं। तो इसमें मॉनिटर को डरना नहीं चाहिए और वह फियरलेस होकर इस कंप्लेंट को या तो अपने ऑफिस में या तो टीचर से संपर्क करें और इन सभी बातों को वहाँ पे सॉल्व किया जाए। मॉनिटर का फ़र्ज अदा करने में एक मॉनिटर को बहुत सारी तकलीफ़ों या परेशानियों से मॉनिटर बनना हर किसी के बस की बात नहीं होती। यह बहुत सारी तकलीफ़ों और परेशानियों से भरा सफ़र